अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग विद असद में आपको खुशामदीद। नाज़रीन, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की पोस्टिंग और ट्रांसफ़र कई माह से डिले हो रही थी, तातुल का शिकार थी, उसकी वजूहात जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अपने ख़त में बड़े वाज़ेह तौर पर लिखी है। और उसके साथ साथ लाहौर हाई कोर्ट में जो रिशफलिंग हुई है उस पर भी जो है बड़ी चहमगोइयाँ हो रही हैं कि कैसे सीनियर जजेस को वहाँ पर भी साइड लाइन जो है वो किया गया है। तफसीलात आपको इस व्लॉग में बताऊंगा, लेकिन अभी तक अगर आपने चैनल रिपोर्टिंग असल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। नाज़रीन, पहले बात करते हैं जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की ट्रांसफ़र का मामला था। ये दिसंबर में इस पर जो है वो कुछ पेशकदमी हुई थी, कुछ बातचीत चली थी कि जजेस को ट्रांसफ़र किया जाएगा। इस दौरान जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी जो है वो उनको हटा दिया गया ओहदे से, तो ये काम थोड़ा रुक गया। फिर ये हुआ कि जी रमज़ान के बाद था कि रमज़ान जब गुज़रेगा, ईद के बाद जो है फ़ौरन बाद जुडिशल कमीशन का इजलास बुलाया जाएगा, लेकिन नहीं बुलाया जा सका और करते करते 1.5-2 माह जो है वो गुज़र गए। अभी जो है वो इजलास जो है बुलाया गया है और लेकिन ये भी एक आप समझें कि जो इजलास बुलाया गया है उसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने नीम दिली के साथ जो है ये इजलास बुलाया है और उसमें उन्होंने वो वजूहात लिखी हैं कि जिस पे उनका ये कहना है कि ये जो पोस्टिंग और ट्रांसफ़र जजेस की होने जा रही है ये गलत है, ये नहीं होनी चाहिए। और इस ख़त में जो चीज़ें बयान की हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने, उससे ये ज़ाहिर होता है कि इख्तलाफ जो है वो काफ़ी शदीद नौइयत का है। इससे पहले जो है एक चीज़ ये भी सामने आई थी कि जस्टिस बाबर सत्तार जो हैं उनके हवाले से जो अटॉर्नी जनरल हैं वो कहते थे कि यहाँ पर चूँकि टैक्स के मामलात हैं तो इनको नहीं जाना चाहिए, लेकिन चीफ जस्टिस हैं उन्होंने अपने ख़त में लिखा है कि ये 2 जजेस हैं जिसमें जस्टिस समन रफ़त इम्तियाज़ हैं और जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो, इनको अगर वापस भिजवा दिया गया तो ये उन असूलों की नफ़ी होगी जिनके तहत गुज़िश्ता साल 3 जजेस को, जिसमें जस्टिस सरफराज डोगर जो कि अभी चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनको जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो को, जस्टिस मोहम्मद आसिफ को जो है दीगर हाई कोर्ट से इस्लामाबाद लाया गया था। और उसमें उन्होंने जो है चीफ जस्टिस जो है उन्होंने कहा कि मैंने 7 अप्रैल को मुझे 5 जो जुडिशल कमीशन के मेंबरान हैं उनके दस्तखत से एक रिक्विजिशन मुझे मौसूल हुई थी जो कि मैंने डिक्लाइन कर दी। उस पर उन्होंने अपना एक लिखा भी कि ये इतने कम जजेस हैं, हम ये इस पे मीटिंग हम नहीं कर सकते। और फिर उन्होंने कहा जी कि आर्टिकल जो 175A है उसमें ये जो वो मैंडेट देता है चेयरमैन को कि वो कोई जो मीटिंग है वो 15 दिन में जब उनको रिक्विजिशन एक 1/3 लोग साइन करें तो वो कन्वीन करनी पड़ती है उनको। तो इस पर जो है वो उन्होंने कहा कि मैंने मीटिंग जो है वो कॉल कर ली है, लेकिन उन्होंने कहा कि ये जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो जिनको आर्टिकल 200 के तहत यहाँ पर लाया गया था, इनको वापस भिजवाना जो है फेडरलिज़म के जो आइडियल्स हैं उनके ख़िलाफ़ है। और उन्होंने फिर जस्टिस समन रफ़त इम्तियाज़ के हवाले से भी ये बात की। और ये जो 2 जजेस हैं ये सिंध हाई कोर्ट जो जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो हैं वो सिंध से आए हैं और जस्टिस समन रफ़त इम्तियाज़ जो हैं वो सिंध के कोटे पे इस्लामाबाद में उनकी अपॉइंटमेंट हुई थी। उन्होंने कहा कि सिंध की रिप्रेजेंटेशन जो है वो ख़त्म हो जाएगी। और उन्होंने कहा जी कि इससे ये भी एक तासुर उभरता है कि ये जो पोस्टिंग और ट्रांसफ़र है ये एक टेम्परेरी
फेज़ है, बहुत जो है मुख्तसर मुद्दत के लिए आर्जी तौर पर जो है ये होती है, जो कि जब ये केस लगा था उसमें ये कहा गया था कि जी जो टेम्परेरी नहीं होती ये मुस्तकिल होती है, और इसी वजह से ये जो टेम्परेरी वाला जो मामला था कि जो पोस्टिंग और ट्रांसफ़र है वो टेम्परेरी है, ये केस था 5 जजेस का, जिसमें जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान और जस्टिस समन रफ़त इम्तियाज़ की जो पटिशन थी, उन्होंने कहा था कि ये इनकी अपॉइंटमेंट टेम्परेरी है और इसी वजह से इनकी जो सीनियरिटी है वो ये अपनी सीनियरिटी कैरी करके नहीं लाएंगे। ये इस्लामाबाद की जो सीनियरिटी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, उसमें ये नहीं आ सकते। ये अपनी अपनी हाई कोर्ट की सीनियरिटी में ही रहेंगे। जब वापस जाएंगे तो उनको वही सीनियरिटी दोबारा मिल जाएगी, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस थे वो ये चाहते थे कि इनको यहाँ पर सीनियर ना किया जाए, ताकि अगर नहीं किया जाता तो फिर ये चीफ जस्टिस भी ना बनते। तो ये इन्होंने जो अपने लेटर में लिखा है जस्टिस याहिया आफरीदी ने, और उसमें उन्होंने कहा कि तकरीबन आधी इस जो हाई कोर्ट है उसको ट्रांसफ़र किया जा रहा है, और इससे जुडिशरी में एक बेयकीनी की कैफियत जो है वो पैदा होगी। इससे नई जो है ये वैकेंसियाँ तो खैर निकलेंगी और उसमें एक फिर नई से दौड़ जो है वो शुरू हो जाएगी, और इसमें जो आवाम का एतमाद है जुडिशरी पर वो मुतासिर होगा। और उन्होंने कहा कि जो इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो भी अच्छे नहीं होंगे, और अगर कोई जज जो है उसके हवाले से कोई शिकायत है तो वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में उसको देखा जा सकता है, लेकिन आर्टिकल 200 के तहत उसको एक अदालत से दूसरी अदालत में भिजवाना ये कोई अच्छी बात नहीं है। और बाकी भी जो है उन्होंने इसी किस्म की बातें की हैं, और उन्होंने कहा कि ये एक सज़ा के तौर पर नहीं भेजा जा सकता किसी जज को एक जगह से दूसरी जगह पे। बहरहाल अब देखते हैं कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है अब उसकी जो मीटिंग होती है 28 अप्रैल को, उसमें इस ये जो चीफ जस्टिस के खदशात हैं उनको क्या एड्रेस किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, ये तो अपनी जगह पे। लेकिन जो लाहौर हाई कोर्ट में जो रिशफ्टिंग हुई है, बहुत सारे सीनियर जजेस जो हैं उनको आगे पीछे किया गया है। एक रावलपिंडी बेंच में जस्टिस जवाद हसन है, एक उनके बारे में ये एक तासर है कि उन्होंने कम्प्लेक्स केसेस, इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन के मामलात, कॉरपोरेट के, फौजदारी के भी, और बैंकिंग के, कमर्शियल के, ये और उस पर उन्होंने लैंडमार्क्स जजमेंट्स जो हैं वो दी हैं, एनवायरनमेंट के ऊपर दी हैं। लेकिन उनको जो है यहाँ से पे ट्रांसफ़र किया गया है, और उनकी जगह पर जो जज साहब आए हैं उनका नाम है जस्टिस सैयद एहसन रज़ा काज़मी। और जस्टिस जवाद हसन जो है उनके पास जो है जब वो जज बने थे उसके बाद से कोई तकरीबन 11-12 साल का उनका तजुर्बा है। और जो काज़मी साहब हैं वो जस्टिस काज़मी, उनको अभी जज बने हुए तो 1 साल हुआ है, और अभी हाल ही में कुछ माह पहले जो है वो कंफर्म हुए हैं हाई कोर्ट के जज। इस पर हमारी बात भी हुई लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच के जो प्रेसिडेंट हैं बार के, और उन्होंने कहा कि अगर जो जजेस सारे बराबर हैं, लेकिन जो जस्टिस जवाद हसन है वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जज थे, और उनके जो जिस तरह से एक्सपर्टी है तो उनको भावलपुर भेज दिया गया। वहाँ पर इतने कम्प्लेक्स केसेस नहीं होते हैं, वहाँ पे सीधे सीधे मामलात होते हैं। तो उन्होंने उम्मीद ज़ाहिर की कि वहाँ पर जाकर भी ये अपने जो लैंडमार्क्स जजमेंट्स देंगे। एडवोकेट काशिफ अली मलिक हैं, सीनियर एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, तो उन्होंने भी कहा कि ये जो इन्होंने बड़े जो ऐसे पेचीदा मामलात पर जो है जजमेंट्स दी हैं और इनको यहाँ से ले जाया गया है। अब समझ में नहीं आ रही, हम तो ये सुन रहे थे कि भावलपुर बेंच में जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी जो है वो उनको भेजा जाएगा, लेकिन इनको जो है वो भेज दिया गया है। ये भी हो सकता है कि शायद जब जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी वहाँ पर जाएँ तो ये फिर
शायद यहाँ पर आ जाए। बहरहाल आपको मज़ीद ख़बरों से अपडेट करेंगे, अब तक के लिए इतना ही। हमारे साथ रहने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।